आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त चलाए खबरों का रुख कर लेते हैं खबर की ओर और ये बड़ी खबर लखनऊ से है, जहां पर कफ सिरप मामले से ये जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। आजमगढ़ में एसटीएफ का सर्च ऑपरेशन जारी है। विकास सिंह नरवे को तलाश रही है एसटीएफ की टीम। नशीले कफ सिरप कारोबार के सिंडिकेट से जुड़ा है विकास। अमित सिंह और आलोक सिंह ने पूछताछ में उसी का नाम लिया है। इन दोनों को पहले गिरफ्तार कर चुकी है एसटीएफ और विकास का नाम सामने आते ही एसटीएफ ने अब उसकी तलाश शुरू कर दी है। तो देखिए, अब बताया जा रहा है कि अमित सिंह और आलोक सिंह ने पूछताछ में नाम लिया है विकास का और अब उसकी तलाश की जा रही है। ये बड़ी खबर इस वक्त की लखनऊ से है। कफ सिरप मामले में लगातार जांच पड़ताल की जा रही है। कई बड़े खुलासे हो रहे हैं, कई लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और कई लोगों की अभी भी तलाश जारी है। वहीं आजमगढ़ में बताया जा रहा है कि एसटीएफ का सर्च ऑपरेशन यहां पर जारी है। विकास सिंह की तलाश में जुटी हुई है एसटीएफ की टीम। तो नशीले कफ सिरप कारोबार के सिंडिकेट से जुड़ा हुआ है विकास और अब उसकी टीम तलाश कर रही है। एसटीएफ की टीम लगातार देखिए इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में लगी हुई है और एक के बाद एक कई कनेक्शन, कई नाम सामने आते जा रहे हैं, जिसके बाद से कार्रवाई भी देखने को मिल रही है। बता दें कि इस नशीले कफ सिरप मामले में कई लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, कई लोगों से अभी भी पूछताछ जारी है। वहीं एसटीएफ की टीम देखिए आजमगढ़ में है। सर्च ऑपरेशन यहां पर लगातार चलाया जा रहा है और विकास सिंह की तलाश की जा रही है। तो 2000 करोड़ का घोटाला देखिए बताया जा रहा है कफ सिरप मामले में और कई नाम सामने आए थे। संवाददाता भूपेंद्र और सहयोगी संदीप हमारे साथ जुड़ गए हैं। भूपेंद्र, आपका रुख करेंगे। एसटीएफ की टीम आजमगढ़ में पहुंची हुई है, वहां पर सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। क्या अधिक जानकारी मिल पा रही है इस वक्त? जैसा कि आपको बता दें कि आजमगढ़ जिले के नरवे का निवासी जो विकास सिंह है, लगातार एसटीएफ की छापेमारी आजमगढ़ में चल रही है और फरार है। घर पे उसके ताला बंद है। अभी एक हफ्ते पूर्व उसकी दादी का देहांत हो गया था, तो एसटीएफ फिराक में थी कि शायद वो अपने दादी की तरह में आएगा, लेकिन वो नहीं आया और लगातार एसटीएफ उसकी छापेमारी में लगी हुई है। और वहीं नरवे गांव का उसका एक और मित्र जो है दिव्येंद्र सिंह है, जिसके ऊपर जो है ड्रग्स विभाग ने 2 दिन पूर्व जो है मुकदमा दर्ज कराया है। 3,28,000 खरीद फरोख्त के मामले में जो है उसके ऊपर जो है ड्रग्स विभाग की तहरीर पर जो है दीदारगंज थाने में जो है मुकदमा दर्ज किया गया है। जी, सहयोगी संदीप हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। संदीप, एक के बाद एक कई बड़े खुलासे हो रहे हैं और अब देखिए एसटीएफ की टीम विकास सिंह की तलाश में लगी हुई है। क्या अधिक जानकारी मिल पा रही है? किन किन लोगों की इसमें गिरफ्तारी अभी तक हो चुकी है इस पूरे मामले में? नंदिनी, देखिए नशीला कफ सिरप जो पूरा ये मामला है, इसमें लगभग 2000 करोड़ से ज़्यादा का देखा गया है कि इसमें नशीला कफ सिरप जो है उसकी आपूर्ति की गई और कई राज्यों तक ये पूरा सिंडिकेट फैला था। अब देखिए एसटीएफ इसमें अपनी पूरी जांच कर रही है और लगातार इसमें नए नए खुलासे सामने हो रहे हैं। अमित की बात करें, आलोक की बात करें, ये पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन आजमगढ़ में आज विकास नरवे को लेकर एक जो है वो बड़ा सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। ये बताया गया कि अमित सिंह टाटा और आलोक सिंह एसटीएफ की गिरफ्तारी के बाद जब उनसे पूछताछ की गई है तो उसमें कई जो नाम हैं वो सामने निकल कर आ रहे हैं, जिसमें विकास सिंह नरवे का नाम जो है वो भी सामने निकल कर आया है। और इसमें देखिए आने वाले समय में अभी तमाम तरीके के बड़े खुलासे होना बाकी है। बस ये है कि धीरे धीरे अभी लोगों की जो जांच है वो हो रही है और ये देखा गया कि देखिए नशीला कफ सिरप जो है एक पूरे सिंडिकेट लेवल पर काम कर रहा था। मतलब जैसे होता है ना कि कोई कंपनी होती है, उसकी ब्रांचेस खुली होती हैं, वैसे ही इसके जो सिंडिकेट के लोग हैं देखिए वो अलग अलग जगहों से अपने काम को करते थे। हालांकि अब इस पूरे मामले में देखिए सख्ती बरती गई है, एसटीएफ इसमें अपनी जांच कर रही है और कई लोग जो हैं वो अब सामने निकल कर आ रहे हैं। अमित को गिरफ्तार किया, आलोक को गिरफ्तार किया, अब विकास सिंह नरवे को जब गिरफ्तार किया जाएगा तो इन सबसे अलग अलग तरीके से पूछताछ की जा रही है। अलग अलग नाम जो हैं देखिए वो सामने निकल कर आ रहे हैं। एक बड़ा सिंडिकेट इसमें लगातार लगा हुआ था और उसी के साथ साथ अब ये भी देखा जा रहा है कि अमित सिंह, आलोक सिंह और विकास नरवे का नाम आने के बाद में
इसके पीछे का मास्टरमाइंड देखिए कौन था। सभी को पता है कि एक बर्खास्त सिपाही, अभी आपने देखा था, सुना उसने किस तरीके से अपना साम्राज्य खड़ा किया। अमित सिंह के आपने देखे कि किस तरीके से उसके राजनीतिक संबंधों की बात सामने आई, लेकिन असल में ये बताया जा रहा है कि इसमें जो मास्टरमाइंड है वो कोई और है। फिलहाल एसटीएफ बहुत फूक फूक कर देखिए कदम रख रही है। वो नहीं चाहती है कि किसी भी ऐसे आदमी को उठाया जाए जिसका इस पूरे मामले से संबंध ना हो। तो जिनके नाम सामने आते जा रहे हैं, अब आजमगढ़ में देखिए एसटीएफ है वो लगातार धरपकड़ में लगी हुई है, और विकास नरवे के बाद में कौन से महत्वपूर्ण नाम सामने आते, क्योंकि देखिए सिंडिकेट को खत्म करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये बच्चों की सेहत से पूरा जुड़ा हुआ मामला है। ये जो सिरप था, देखिए मामले की अगर हम बात करें तो बहुत ही ज्यादा ये गंभीर मामला है और लगातार जांच पड़ताल की जा रही है। सहयोगी भूपेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। भूपेंद्र, अगर विकास सिंह नरवे की बात की जाए, क्या कुछ बैकग्राउंड है और किस तरह की उसकी भूमिका इसमें पाई जा रही है, क्या इसको लेकर कोई जानकारी? देखिए बता दें, जो विकास सिंह नरवे है, ये जो है राजनीतिक स्तर पे जो है लगातार जो है अपने पद को आजमगढ़ जिले में ऊंचा कर रहा है। और बता दें कि इसने कई पोस्टर अपने लगाए हैं। इसमें जो है चुनाव की तैयारी में था, आजमगढ़ से पंचायत चुनाव की तैयारी में था। जो है मार्टिनगंज से बताया जा रहा है कि ये पंचायत चुनाव के चक्कर में था कि जो जिला पंचायत सदस्य का चुनाव होता है वो लड़ने की तैयारी फिराक में था। जी, तमाम जानकारी के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो कप सिरप मामले को लेकर आजमगढ़ में एसटीएफ की टीम यहां पर सर्च ऑपरेशन चला रही है और विकास सिंह नरवे की तलाश में जुटी हुई है। चलिए आगे बढ़